फ़ोन में कम आवाज़ आ रहा है दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है तो वीडियो को ध्यान से देखना। मैं आपको बताऊंगा फ़ोन में कम आवाज़ क्यों आता है। किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, ओप्पो, वीवो, एमआई, रेडमी, वन प्लस, सैमसंग, आपको अपने फ़ोन के अंदर केवल 3 सेटिंग करना है और 3 सेटिंग अपने फ़ोन के अंदर करने के बाद आपके फ़ोन से जो स्लो आवाज़ आ रहा था ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं बिना कोई ऐप अपने फ़ोन में डाउनलोड करिए। अगर आप जानना चाहते हैं फ़ोन में कम आवाज़ आ रहा है कैसी है प्रॉब्लम ठीक करना है, वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। भाई दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके फ़ोन में बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है कैसे आप ये प्रॉब्लम ठीक करेंगे। पहला सेटिंग जो आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है, फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग में आने के बाद नीचे ऑप्शन है साउंड्स एंड वाइब्रेशन, या फिर आपके फ़ोन के अंदर ऑप्शन होगा सिर्फ साउंड, यह ऑप्शन सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शन मिलेंगे, देखिए ऑप्शन है डू नॉट डिस्टर्ब, ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अगर यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब ये सेटिंग ऑन है तो ये सेटिंग बंद करना है, ठीक है। फिर नीचे यहाँ पर देखिए ऑप्शन है साइलेंस मीडिया, अगर ये सेटिंग ऑन है ये सेटिंग भी ऑफ करना है। फिर यहाँ से बैक करना है। फिर यहाँ पर देखिए वॉल्यूम, जैसे यहाँ पर मीडिया ऑप्शन है तो आपको यहाँ से ये सारे वॉल्यूम फुल करना है, ठीक है। मीडिया, रिंगटोन, ये सारे यहाँ से वॉल्यूम आपको इंक्रीज करना है, फुल करना है। ये करने के बाद नीचे फिर ऑप्शन है मीडिया वॉल्यूम म्यूटेड, अगर ये सेटिंग ऑन है ये सेटिंग आपको बंद करना है, ठीक है, ऑफ करना है। इस तरह करने के बाद ये सेटिंग क्लोज कर दीजिए। ये था पहला सेटिंग। फिर आपको यहाँ पर दूसरा सेटिंग करना है, अपने मोबाइल को एक बार आपको रिस्टार्ट करना है। वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन एक साथ प्रेस करके आपको रिस्टार्ट करना है, यानी जैसे भी आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करते हो, स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करती हो, यहाँ पर अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पर मोबाइल रिस्टार्ट हो रहा है, रिस्टार्ट प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपके मोबाइल से जो स्लो आवाज़ आ रहा था ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। अगर आपने अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लिया था फिर आपके फ़ोन के स्पीकर से आपको सही से आवाज़ नहीं आ रही, बहुत ही कम आवाज़ आ रही है, तो ये हो सकता है आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर यहाँ पर डस्ट चला गया हो, पानी चला गया हो। आपको स्पीकर क्लीन करना है, जो मैं आपको तीसरे सेटिंग के अंदर बताऊँगा कैसे आप अपने फ़ोन में स्पीकर क्लीन करोगे ताकि स्पीकर से सही से आवाज़ आए। कई बार ऐसा होता है गलती से पानी में फ़ोन गिर जाता है जिसकी वजह से स्पीकर के अंदर पानी चला जाता है। वैसे आप यहाँ पर ब्रश से भी ये स्पीकर यहाँ से क्लीन कर सकते हो ऊपर से, लेकिन मैं आपको जो बताऊंगा तरीका, इससे स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल्स हैं वो यहाँ पर बाहर आ जाएगा और स्पीकर क्लीन हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि रिस्टार्ट हो चुका है, पासवर्ड एक बार एंटर कर लेते हैं, ठीक है। अभी आपको करना क्या है, ये तीसरा सेटिंग है क्या बताने से पहले आप सभी एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपका लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप से यहाँ पर भी उसके शेयर करना ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, वो भी अपने मोबाइल में ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सके। तो किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है, ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च कर लीजिए फिक्स माई स्पीकर और ये पहला लिंक ओपन करना है। जैसे आप ये लिंक ओपन करते हैं सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन के अंदर यहाँ पर वॉल्यूम फुल करना है। वॉल्यूम फुल करने के बाद नीचे आइए, नीचे ये बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप ये बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो स्पीकर से यहाँ पर एक तेज़ आवाज़ आएगा। 1 मिनट तक आपको वेट करना है। 1 मिनट के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, उस बटन के ऊपर फिर से दोबारा से आपको क्लिक करके ये साउंड ऑफ करना है। जैसे आप ये कर लेते हैं स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट है, पानी है, पार्टिकल्स चला गया है, धूल मिट्टी, वो स्पीकर से बाहर आ जाएगा, स्पीकर क्लीन हो जाएगा। तो केवल आपको ये 3 सेटिंग करना है, फिर आप देखेंगे आपके फ़ोन में जो स्पीकर से बहुत ही कम आवाज़ आ रहा था ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।